कल्पना कीजिए एक ऐसी दुनिया की जहां सेके हुए कार्निटास और सफ्रीटो की खुशबू सिर्फ मुंह में पानी ही नहीं लाती, बल्कि समय और स्थान को भी पार कर जाती है। समय यात्रा करने वाले टैकोस फूड ट्रक में आपका स्वागत है। ये सिर्फ आपके औसत लंच स्टॉप की बात नहीं है। ये एक मोबाइल टाइम मशीन है जो इतिहास के महानतम व्यक्तियों तक बेहतरीन स्ट्रीट फूड पहुंचाने के मिशन पर है। एक दिन हम प्राचीन रोम में हो सकते हैं, जहां हम आश्चर्यचकित लेकिन प्रसन्न जूलियस सीजर को फिश टैकोस परोस रहे होंगे। किसी और दिन हम एक आश्चर्यचकित बीथोवेन को मसालेदार पास्ता टैकोस की एक प्लेट दे सकते हैं, उनके संगीत रचना की एक क्रिस्ता को मैक्सिकन व्यंजन की सूक्ष्म लेकिन मधुर स्वादों से तोड़ते हुए। संभावनाएं अंतहीन हैं और हंसी का कोई अंत नहीं। तो कमर कस लें, ये युगों के माध्यम से एक